I am Monica ma'am, your class teacher from Bright Public School. Today we will study English. Okay, तो आज हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? English. तो इंग्लिश में हमने नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ा था? नेक्स्ट क्लास में हमने इंग्लिश में साउंड आई पढ़ा था, फोनिक साउंड ऑफ आई. आज हम फोनिक साउंड ऑफ ओ पढ़ेंगे. तो वॉवेल्स कौन कौन से होते हैं बच्चों? ए, ई, आई, ओ, यू. उसमें हमने फोनिक साउंड में साउंड ए, साउंड ई, साउंड आई पढ़ लिया. तो आज हम क्या पढ़ेंगे? साउंड ओ. चलिए आप सभी बुक निकालिए. कौन सा बुक? ये वाला, सिस्टमैटिक इंग्लिश. ओके, सिस्टमैटिक इंग्लिश, पेज नंबर 14, चैप्टर नंबर 6. तो आप सभी निकालिए फोनिक साउंड ऑफ ओ. फोनिक साउंड ऑफ ओ. टाइम टू रीड एंड लर्न. अब चलिए पढ़ते हैं. G-O-D गॉड. आप सभी बोलिए G-O-D गॉड. यहाँ पे ओ है ना साउंड वर्ड. नेक्स्ट P-O-D पॉड, D-O-G डॉग, L-O-G लॉग, फिर D-O-T डॉट, H-O-T हॉट, G-O-N-G गॉन्ग, T-O-N-G टोंग. तो इस तरह हम क्या देख रहे हैं बच्चों? हर वर्ड में साउंड ओ वर्ड यूज़ हो रहा है ना. जैसे D-O-T डॉट, H-O-T हॉट, D-O-G डॉग, P-O-D पॉड, ये सब वर्ड में ओ है ना साउंड ओ. उसी तरह T-O-O-L टूल. मैंने कहा था ना एक ही वर्ड जब दो बार लिखे तो उसे हम लोग डबल पढ़ते हैं. जैसे T-O-O-L टूल, W-O-O-L वूल, B-O-I-L बॉयल, S-O-I-L सॉइल. तो इस तरह ये साउंड वर्ड होते हैं जिसमें साउंड ओ यूज़ हुए हैं ना. तो अब क्या हम पढ़ेंगे? फोनेटिक ड्रिल. ठीक है, तो अब फोनेटिक ड्रिल में हम राइमिंग वर्ड पढ़ेंगे जिसके लास्ट में ओडी वर्ड आता है. ठीक है, अब क्या है? G-O-D गॉड, H-O-D हॉट, M-O-D मॉड, N-O-D नॉट, P-O-D पॉड, R-O-D रॉड. तो हम क्या देख रहे हैं कि हर वर्ड के लास्ट में ओडी वर्ड आ रहे हैं. तो ये ओडी वर्ड का राइमिंग वर्ड और सब में साउंड ओ है ना. अब चलें नेक्स्ट ओजी. अब जिसके लास्ट में ओजी वर्ड होंगे. ठीक है, B-O-G बॉग, C-O-G कॉग, D-O-G डॉग, F-O-G फॉग, J-O-G जॉग, L-O-G लॉग. तो सबके लास्ट में ओजी वर्ड है ना. नेक्स्ट ओटी. तो ओटी वर्ड से हम पढ़ेंगे C-O-T कॉट, D-O-T डॉट, G-O-T गॉट, H-O-T हॉट, L-O-T लॉट, N-O-T नॉट. यहाँ पे ओटी वर्ड का है राइमिंग वर्ड. उसी तरह O-N-G. ओके, जिसके लास्ट में O-N-G वर्ड होगा. D-O-N-G डोंग, G-O-N-G गोंग, L-O-N-G लॉन्ग, P-O-N-G पोंग, S-O-N-G सॉन्ग, T-O-N-G टोंग. तो यहाँ पे O-N-G वर्ड का हमने राइमिंग वर्ड जाना. तो हर वर्ड में देखिए साउंड ओ, ये है ना साउंड ओ. तो जैसे C-O-G कॉग, D-O-G डॉग, H-O-T हॉट, L-O-T लॉट, सब में ओ वर्ड आ रहा है. तो ये सारे वर्ड्स को अच्छे से लर्न करना है. फिर O-O-L जिसके लास्ट में O-O-L है. C-O-O-L कूल, F-O-O-L फुल, P-O-O-L पुल, T-O-O-L टूल, फिर W-O-O-L वुल, फिर S-T-O-O-L स्टूल है ना. तो O-O-L वर्ड राइमिंग वर्ड. फिर O-I-L जिसके लास्ट में O-I-L वर्ड हो. तो B-O-I-L बॉयल, C-O-I-L कॉयल, F-O-I-L फॉयल, S-O-I-L सॉयल, T-O-I-L टॉयल, S-P-O-I-L स्पॉइल. तो इस तरह हमने इन सारे वर्ड्स के राइमिंग वर्ड को पढ़ना सीखा है ना. तो आप सभी से पढ़ने का अभ्यास कीजिए. फिर इन सर्कल द करेक्ट नेम ऑफ द पिक्चर. अब क्या है, हमें जो पिक्चर का करेक्ट नेम है उसे सर्कल करना है. अब देखिए ये क्या है? ये क्या है बच्चों? आप पहचानिए इसे. ये रॉड है ना. तो यहाँ क्या लिखा हुआ है? H-O-T हॉट, R-O-D रॉड. तो ये इसमें हम सर्कल कर देंगे. ओके, ये क्या है? पुल. पुल है ना. तो हम P-O-O-L पुल को सर्कल करेंगे, ना कि टूल को सर्कल करेंगे. फिर ये क्या है? सॉइल. सॉइल है ना. तो सॉइल का क्या स्पेलिंग होता है? S-O-I-L सॉइल. F-O-I-L फॉइल तो नहीं है ये. फिर ये बॉयज क्या कर रहा है? फॉक कर रहा है कि जॉग कर रहा है? बताइए तो. जॉग कर रहा है ना. J-O-G जॉग. ये क्या है? ये गॉट है या कॉट है?
कॉट है ना, तो हम COT कॉट पे सर्कल करेंगे। ओके, फिर ये क्या है, लॉन्ग है या टोंग है, बताइए तो। ये टोंग है ना, तो TONG टोंग पे सर्कल करेंगे। फिर क्या है, गिव राइमिंग वर्ड्स फॉर, ठीक है, तो ये सारे वर्ड्स का हमें राइमिंग वर्ड लिखना है। तो अब यहाँ पे क्या है, STOOL स्टूल। पीछे हमने अभी OOL वर्ड का राइमिंग वर्ड पढ़ा था ना, स्टूल का COOL कूल, FOOL फुल, POOL पुल। ओके, उसी तरह COIL कॉइल का क्या होगा राइमिंग वर्ड, FOIL फॉइल, BOIL बॉयल, SOIL सॉइल। नेक्स्ट, डॉग, DOG डॉग, डॉग का राइमिंग वर्ड जिसके लास्ट में OG वर्ड हो, LOG लॉग, FOG फॉग, JOG जॉग। फिर ये क्या है, हॉट, HOT हॉट, जिसके लास्ट में OT वर्ड हो, COT कॉट, DOT डॉट, NOT नॉट। तो बच्चों हमने साउंड ओ वर्ड को पढ़कर उसे पढ़ने के लिए सीखा। अब आप अपने घर पे इसे अच्छे से लिखिएगा। आप कॉपी में किस तरह लिखिएगा बच्चों, कॉपी में इस तरह लिखिएगा, फोनिक साउंड ऑफ ओ, उसके एक तरफ साउंड वर्ड्स के फिगर बनाइएगा, दूसरी तरफ उसका नाम लिखिएगा। जैसे ये क्या है, लॉग, LOG लॉग, हॉट, HOT हॉट, डॉट, DOT डॉट, ये क्या है, पॉट, POT पॉट, ये क्या है, रॉड, ROD रॉड, ये क्या है, वूल, WOOL वूल। फिर ये क्या है, कॉइल, COIL कॉइल, ये क्या है, टोंग, TONG टोंग, ये क्या है, नॉट, कुछ भी नहीं ना, तो NOT नॉट, ये क्या है, कॉट, COT कॉट। इस तरह आप अपनी कॉपी में पिक्चर के साथ साउंड वर्ड लिख कर उसे लर्न कीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर।